वेलकम टू माई चैनल। इस वीडियो में आप सबका स्वागत है। इस वीडियो में मैं आज बात करने वाला हूं आसूस के जेनफोन मैक्स प्रो M1 की ईयरफोन की प्रॉब्लम के बारे में। अगर आप यूज करते हो आसूस का जेनफोन मैक्स प्रो M1 और अगर आपका ईयरफोन ठीक से काम नहीं कर रहा है, आसेस नहीं कर रहा है, इस वीडियो में मैं आपको सोल्यूशन दूंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखना मत भूलिए और चैनल अपने आए तो चैनल को जाके सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा देना। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, मैं आसूस के जेनफोन मैक्स प्रो M1 में काफी सारा वीडियो पहले से बना चुका हूं, आप जाके देख सकते हैं। मुझे वो वीडियो में काफी सारा कमेंट देखने को मिल रहा है कि उनका ईयरफोन काम नहीं कर रहा है। फिलहाल जब मैंने लिया था आसूस का जेनफोन मैक्स प्रो M1, उसमें ईयरफोन कंपनी ने दिया नहीं था, मैंने भी बाहर से लिया था, बट मेरा भी ईयरफोन ठीक से काम नहीं कर रहा था। मतलब बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा था। तो यहाँ पे क्या करे, बट जो 2-3 दिन अपडेट के बाद मेरा ईयरफोन काम करने लगा। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आपको काम नहीं कर रहा है ईयरफोन तो आपको क्या करना चाहिए। देखिए, अगर आप आसूस का जेनफोन मैक्स प्रो यूज करते हैं और आपको चाहिए ईयरफोन, तो यहाँ पे मैं आपको रिकमेंडेड करूंगा कि आप वायरलेस ईयरफोन या ब्लूटूथ ईयरफोन लेके आप यूज कीजिए, क्योंकि जो वायर वाला ईयरफोन वो काम नहीं करने वाला है कि काम कर फ्यूचर में कभी भी नहीं काम करेगा, क्योंकि यहाँ पे कंपनी का वहां पे कुछ हार्डवेयर का इशू है, सॉफ्टवेयर का भी कुछ इशू है। तो यहाँ पे अगर आप लेते हो कोई, जितने भी ब्रांडेड आप लेते हो ईयरफोन, चाहे वो 1000 को 2000 को, ऐसे अगर वायर वाला आप ईयरफोन लेते हो तो आपका वहां पे काम नहीं करेगा और टोटल आपका मनी लॉस हो जाएगा। तो यहाँ पे अगर आप काम नहीं कर रहे हैं, अगर आप यूज करते हो आसूस का जेनफोन मैक्स प्रो M1, तो आप ट्राई कीजिए ब्लूटूथ ईयरफोन या कोई वायरलेस ईयरफोन, आप जो भी वहां पे यूज कर सकते हो। यहाँ पे मेरा भी वही प्रॉब्लम स्टार्टिंग में देखने को मिल रहा था। मेरे भी एक ब्रांडेड ईयरफोन लिया था, बट वहां पे यूज नहीं, आसेस नहीं हुआ। तो 2-3 दिन अपडेट के बाद वो ऑटोमेटिकली काम करने लगा, चाहे वो अपडेट के वजह से हुआ या कुछ भी उसका सॉफ्टवेयर, कुछ भी हार्डवेयर में कुछ प्रॉब्लम होगा शायद। तो यहाँ पे अगर आपका काम नहीं कर रहा है, यहाँ पे 70% लोगों का शायद भी काम नहीं कर रहा है ईयरफोन, तो आप वायरलेस या ब्लूटूथ ईयरफोन लेके आप यूज कीजिए, आपके लिए बेटर होगा। तो यही था एक छोटा सा वीडियो आसूस के जेनफोन मैक्स प्रो M1 के बारे में। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को जाके सब्सक्राइब कर दीजिए। और मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो।